लगे बिल्कुल। फीडबैक का मतलब ये कि आपको बिल्कुल फ्री होके बोलना है एकदम मेंटली, बिना किसी पूर्वाग्रह के, जो बात है वो बात बतानी है, समझ गए आप। इससे मैं ये इसलिए लेता हूँ जिससे कि मैं खुद को, अपने तरीके को, अपने मेथड को इम्प्रूव कर सकूं, और मैं कुछ अच्छा कर सकूं, और मैं अच्छी चीजें दे सकूं, मैं आप लोगों को या आने वाले जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए मैं कुछ और अच्छा कर सकूं। क्लियर? तो आप अपने चैट बॉक्स में अपने अपने नाम डाल दीजिए, ठीक है? चैट बॉक्स में आप नाम डाल दीजिए। सबसे पहले सुशील का नाम आ गया है। ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं बोलना है आपको, ठीक है? छोटे से छोटा, बहुत लंबा चौड़ा नहीं बोलना है, अपनी बात को छोटे में कहने की कोशिश करो, ठीक है? तो सुशील को मैं सबसे पहले बुला रहा हूँ, पुराना स्टूडेंट है, कई बार पहले भी फीडबैक दे चुका है, और सुनिए कैसे अपना फीडबैक दे रहा है, क्या बोल रहा है, कैसे बोल रहा है, क्या बातें आपको बोलनी है, क्या नहीं बोलनी है, राइट? ओके सुशील बोलो। यस सर। हेलो एवरीवन, माय नेम इज सुशील एंड आई एम द स्टूडेंट ऑफ द रामबाण ऑनलाइन इंटरेक्टिव क्लासेस फ्रॉम B16 एंड आल्सो फ्रॉम B18। सो टुडे वी हैव ए सेशन ऑफ स्पीकिंग एंड टुडे आवर टॉपिक इज आवर फीडबैक। फीडबैक मीन्स आवर एक्सपीरियंस ऑफ एनीथिंग, लाइक वी आर taking this class for 2 months. So what is the experience of it? What have we got from this class? सुने सब ध्यान से, समझ में आएगा, कोशिश करोगे आप तो। हाँ So first of all, I want to tell my condition when I joined this class. When I joined this class, that time I was not able to speak, not only speak, but also write, read, understand. I had to face many problems in English. But now I am happy that I can speak. I can do anything in English. Because of sir, I am not only I am but also we all are grateful of him that he is teaching us in good method and easily so that we can learn this language in easy manner. This class is very important for me because if I keep continue this class, so I am very sure that I can do anything more in English. There is no doubt that now I am not able. I am able, but I want to more things to get. So I told to sir that sir, I want to revise English. So I joined this class. Sir, thank you because you are a real teacher. I have met too many teachers, but they are not real teacher. They ask us to iterate things like paragraph, writing, essay, etc. But that is not useful for us. This is the good way for learning English. And this is the right way. So, sir, at last, I want to thank, sir, that you are teaching us. Sir, that's it. Thanks. Very good. Nice speaking. Very good. Shabash. Yes, come on, Yamini. Yes, sir. Hello, everyone. My name is Yashashri Sau, and I'm the student of Lamban English Online Literacy Classes from batch B18. So, the feedback. The means of feedback is the experience of our class time. So this class not only for about study and not for about English. When I didn't join these classes, my condition was so bad. When I
didn't join these classes. Someone, when someone said me that the tell something about English, I was scared because I didn't know anything. I scared by the name of English. I couldn't understand anything in English. I couldn't read, I couldn't make sentence in English. But when I met with Rajeshji sir in sixth class, I know that I can learn English. I could learn English. After it, I joined the offline classes, but because of my bad luck, the corona was started, and Corona started. I had to leave these classes. Leave. I had to leave these classes, but it is. But when my good luck is starts, Rajeshji sir started his online classes, and I joined it, and then I understand about so many things like sentence, words, and I noted the vocabulary is so important. I knew about so many other things. These classes improved the condition of my thinking. These classes made me a perfect student. These classes made me a perfect student. At last, I only say that if we do hard work with sir become us a diamond. Thank you, sir. That's it. Thank you for teaching us. Thank you. I am also very much thankful of you for giving me such place. Yes, come on. Ronak. तो सर जब मैं इस क्लास में आया था तब मेरे को ये लगता था कि मैं मेरे को इंग्लिश सीखने में बहुत टाइम लगेगा. जैसे आपने पहले दिन हमको हम सभी को बोला था कि एक बार अपने बारे में कुछ बोलो, तब हम मैं कुछ भी नहीं बोल पा रहा था, कुछ भी नहीं. तो और जब आप आज बोलते हो तो हम अच्छी तरीके से बोल पाते हैं. मैं जानता हूँ कि मेरी उसके बाद से बहुत बार गलती आई, उसको मैंने ठीक करने का ट्राई किया, कई बार नहीं भी हुई, कुछ गलतियां भी रह रही है, उसको भी ठीक करूंगा. मैंने जब आया था तब ये सोचा था कि इंग्लिश मेरे को बहुत हार्ड है, कुछ मेरे को बहुत टाइम लग जाएगा इंग्लिश सीखने में, जैसे 1 साल 2 साल. लेकिन अब जब मेरे को 2 महीने में आएगी तब मेरे को ये सोचता हूँ कि मैं 4-5 महीने में तो इतनी इंग्लिश सीख लूंगा कि आपसे भी सीधा जवाब इंग्लिश में बात करने में मैं सक्षम रहूंगा. तो थैंक यू सर, आपने मेरे को इतना काबिल बनाया कि मैं अभी अपने बारे में या किसी भी चीज पे मैं इंग्लिश में बोल सकता हूँ. थैंक यू सर. वेरी गुड, वेरी नाइस. वैष्णवी. यस सर. Hello everyone, my name is Vaishnavi. I am the student of Ramban Online Interactive Classes from B18, and today my topic is feedback. Before 2 months, I can't speak English and I can't speak. I couldn't speak English and I can't understand English. After 2 months, I can speak English very, before after 2 months,
I can speak English very nice because of Rajesh Gupta sir. Now I can understand English very easy. हिंदी में बोल सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे पता है अभी तुम उस लेवल पे नहीं हो, अभी मुझे कुछ सिखाना बाकी है, आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगा तब आ जाओगे उस लेवल पे। कोई बात नहीं है, हिंदी में बोल दो, So that's it. कोई बात नहीं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छी कोशिश की तुमने, बस आई एम हैप्पी। यस, नाउ गीता। यस सर, हेलो एवरीवन, माय नेम इज गीता. आज मैं फीडबैक देना चाहूंगी. मेरी इंग्लिश की जो क्लासेस है मैं 2 महीने से ले रही हूँ उसको. क्लास लेने से पहले मैं इंग्लिश के बारे में, मतलब मेरे को ऐसा था कि मेरे को इंग्लिश कभी आएगी ही नहीं. मैंने कभी स्कूल टाइम में मैं सर से पढ़ी हूँ, लेकिन उस टाइम पे इंग्लिश सीखने को लेकर ऐसा कुछ वो था भी नहीं. इंग्लिश की इम्पोर्टेंस भी नहीं पता थी कि क्या है इंग्लिश. उस टाइम पे बस वैसा ही कि पास होना है. उस टाइम ज्यादा ध्यान ही नहीं दिया. उस टाइम पे सर से फ्री पढ़ने का मौका मिल रहा था. लेकिन जब अब जो मैंने, मतलब इंग्लिश मेरी इतनी वीक थी कि मैंने ऐसे सोचा यार इंग्लिश तो अपन को आती नहीं है तो कैसे जॉब लगेंगे. तो मैंने ऐसा ऑप्शन देखा कि ऐसी कौन सी जॉब है जिसमें इंग्लिश नहीं आती. फिर अच्छा अच्छा मेरे को अच्छा ऑप्शन ऑप्शन मिला कि पुलिस में इंग्लिश नहीं आती. फिर मैंने इसकी तैयारी करी, मैं इसमें सिलेक्ट हो गई. लेकिन बाद में मेरे को यहाँ के पता चला कि इंग्लिश तो, मतलब चाहे कोई सी भी जॉब हो, इंग्लिश तो बहुत जरूरी है. मैं जैसे यहाँ ऑफिसर वगैरह को देखती हूँ, मेरे डिपार्टमेंट में काफी बड़े बड़े अधिकारी हैं, तो उनको देख के मेरे को ऐसा हुआ कि यार इंग्लिश सीखना चाहिए और कुछ बड़ा करना चाहिए. तो मेरे छोटी वाली सिस्टर ने आपसे क्लास ली थी तमन्ना, तो वो बोल रहे थे कि सर वो खुद भी अच्छा इंग्लिश बोलती है, वो सीजीएल वगैरह की तैयारी कर रही है. तो मेरे को इससे लगा कि वो कर सकती है तो फिर मैं भी कर सकती हूँ. तो फिर मैंने उससे बात की और फिर मैंने सर के बारे में जानती तो पहले भी थी. मैंने ठीक है क्लास लेके देखते हैं एक बार. उसके बाद मैंने क्लास ली, 2 महीने में मेरे को इतना इम्प्रूव लगा खुद में. आज मेरे को से लग रहा है कि मैं एक दिन परफेक्ट इंग्लिश बोलूंगी. बिल्कुल बोलोगे 100%। थैंक यू सो मच सर, खुश 2 महीने में इतना कुछ अरे अभी आपसे. तो बहुत कुछ हो जाएगा। सब तुम्हारे अंदर एबिलिटी है, तुम लोगों के अंदर ही है ना, ऐसा कुछ नहीं है कि सब कुछ तुम लोगों के अंदर है, बस उसको निकालने वाली बात है, बस और कुछ भी नहीं है। ठीक है ना, बिल्कुल। ये मेहनत है तुम लोगों की सब। दिस इज नॉट बिकॉज ऑफ मी, आई हैव ओनली गाइडेड यू, बट दिस इज ऑल योर हार्ड वर्क वेयर यू आर टूडे, है ना। और आगे तो भी जाओगे जाओगे, नो डाउट, कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी, सब कुछ ठीक हो जाएगा। श्री, वेयर इज श्री? श्री, ओ श्री, श्री को बाद में लेते हैं। कबीर, यस सर, हेलो एवरीवन, माय नेम इज कबीर. आई एम द स्टूडेंट ऑफ रामबार इंग्लिश इंटरलेक्टिव क्लासेस फ्रॉम बैच B18. टुडे इज माय टॉपिक इज माय फीडबैक. बिफोर 2 मंथ्स आई डोंट से इंग्लिश प्रॉपरली, बट इन माय क्लासरूम मेरी इंग्लिश में बहुत अच्छे नंबर आते थे. शाबाश, बोल हिंदी में, बोल, घबराए मत, बोल खुल के, बोल हिंदी में। इंग्लिश इंग्लिश तो हम करवा लेंगे सब, इंग्लिश की टेंशन तो, हिंदी बोल। एंड आई एम वेरी गुड इन इंग्लिश, बट आई एम जॉइनिंग दिस क्लासेस. आई थिंक माई माई लेवल इज वेरी बैड. एंड सर मैं लेता गया और लेता गया और आज मुझे लग रहा है मैं बहुत अच्छा बोल सकता हूँ. और मैं बहुत खुश हूँ कि आपने मुझे पढ़ाया जबकि मुझे कुछ नहीं आता था. थैंक यू सर, दैट्स इट. वेरी गुड। हाँ बेटा, अच्छा ठीक, कॉल पे रहेगा? अच्छा ठीक है, ओके। हाँ भाई ठीक है, ओके। कबीर का हो गया। निशांत, हाँ निशांत, हेलो एवरीवन, माय नेम इज निशांत सैनी. आई एम अ स्टूडेंट ऑफ रामबन ऑनलाइन इंटरैक्टिव क्लासेस. टुडे आई एम टेलिंग यू अबाउट माय फीडबैक अबाउट दिस क्लास रिगार्डिंग दिस क्लासेस. शाबाश, आगे बहुत बढ़िया। दिस क्लासेस आर वेरी गिव अ वेरी गुड परफॉर्मेंस इन स्पीकिंग अबाउट इंग्लिश.
इंग्लिश आई फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक दैट इंग्लिश इज ओनली फॉर स्कोरिंग मार्क्स, बट देन आई रियलाइज दैट इंग्लिश इज नॉट फॉर स्कोरिंग मार्क्स, बट इट इज ऑल्सो यूजफुल एज अ लैंग्वेज, बिकॉज मैनी पीपल्स इन इन स्टार्टिंग आई ओनली अंडरस्टैंड इंग्लिश, बट आई कैन नॉट रेस्पॉन्स इंग्लिश, कैन नॉट रेस्पॉन्स आंसर इन इंग्लिश. देन आई थिंक दैट आई हैव टू लर्न इंग्लिश इन अ वेरी गुड मैनर. सो आई जॉइन दीज क्लासेस एंड फ्रॉम दीज क्लासेस आई गेट मैनी थिंग्स एंड माई इंग्लिश इज ऑल्सो बींग गुड इन दीज डेज बिकॉज ऑफ राजेश जी सर एक्सपीरियंस. इट हेल्प्स अस टू लर्न इंग्लिश इन अ वेरी गुड मैनर. ही ऑल्सो टीचेस अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ सेल्फ प्रैक्टिस दैट हेल्प्स अस इन स्पीकिंग इंग्लिश. दैट्स इट सर. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड. आदित्य कट गया. अच्छा कोई बात नहीं. संजू हेलो एवरीवन, माय नेम इज संजू. आई एम स्टूडेंट फॉर रामबाण इंटरेक्टिव क्लासेस. आदित्य रुको बेटा, एक मिनट अभी लेते हैं. हाँ बोलो संजू, बोलो. घबराओ मत, आराम से बोलो. तुम तो हिंदी इंग्लिश कुछ भी बोलो, डरना नहीं. डर क्या होता है, बोल तो आराम से. व्हेन आई स्टार्टेड इंग्लिश क्लासेस आई डोंट नो एनीथिंग. जब मैंने कंपटीशन की तैयारी स्टार्ट की थी तब इंग्लिश मेरा सबसे वीक पॉइंट रहा. उसकी वजह से मैंने मेरे सपने सब कुछ छोड़ दिए इंग्लिश की वजह से. अच्छा. भाई मेरे से नहीं हो पाएगा. अच्छा. मेरे एसएससी में जाना था बट इंग्लिश उसमें बहुत जरूरी थी. लेकिन इंग्लिश बिना, जैसे मैं यहाँ पे जॉब कर रही हूँ वहां पे भी ग्रुप में हर चीज पीडीएफ इंग्लिश में आती है, तो बहुत दिक्कत आ रही है मुझे. और मुझे फिर आरएस की तैयारी भी करनी है क्योंकि मैं इस जॉब में नहीं रहना चाहती, ये फील्ड की जॉब नहीं चाहिए मुझे. अच्छा, ऑफिस तो. करना है बैठ के. हाँ सर. ओके, बहुत अच्छी बात है. तो जैसे मैंने मेंस का पेपर देखा तो उसमें एक पूरा पेपर इंग्लिश का हो रहा है, हिंदी और इंग्लिश का. तो मैं उसमें कुछ भी कर लूँ तो भी नहीं पास हो सकती बिना इंग्लिश सीखे. तो मेरा, मैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ी हुई हूँ, मेरे इंग्लिश मतलब ओनली सिक्स पासिंग मार्क्स आए हैं शुरू से, बचपन से ही बस रट के पास हुए हैं. कभी कोशिश नहीं की समझने की, ना किसी ने समझाने की कोशिश की हमें. लेकिन मुझे लगा कि अब इंग्लिश बिना कुछ नहीं हो सकता, इंग्लिश सीखनी ही पड़ेगी. तब मेरी सिस्टर को देखा मैंने तो वो मतलब काफी इंग्लिश बोल लेती है, इंग्लिश में फुल बात कर लेती हो. तो मुझे लगा मुझे भी इंग्लिश. जी सर. उसने इंग्लिश लिटरेचर भी ली तो उसको फुल इंग्लिश आ गई. तो मुझे लगा कि मुझे भी लेना चाहिए, कि सब कर सकते हैं तो मैं भी कर सकती हूँ. मेरे को भरोसा नहीं था कि मैं इंग्लिश सीख जाऊंगी, बट मुझे अब कॉन्फिडेंस आ रहा है कि मैं सीख जाऊंगी धीरे धीरे. मतलब दो महीने में मुझे काफी फर्क दिखा. कोई बात नहीं, मुझे खुद पे भरोसा नहीं होता मैं इंग्लिश बोलने लगी हूँ धीरे धीरे. थैंक यू सर. तू सीजीएल दे लेना, जो भी तेरा है वो आरएएस दे लेना. तू थोड़ा टाइम तो लगेगा, तू आईएएस. अरे सपना नहीं था मेरा, एसएससी सीजीएल था सपना. ये भी पूरा कर लेना अब. तू अभी कौन सी तेरी उम्र निकल गई, इंग्लिश की वजह से अटका हुआ था, पूरा कर लेना इसको. थोड़ा रुक जा, अभी पूरा हो जाएगा. इंग्लिश में नहीं रुकेगी तू, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ तेरे को, है ना. इंग्लिश में तो कोई सवाल ही नहीं उठता है, रुक जाए तो, है ना. चिंता मत कर, बस सब हो जाएगा. वेरी गुड. यस श्री. हेलो एवरीवन, आई एम नितिज्ञा एंड टुडेस माय टॉपिक इज माय फीडबैक. बिफोर सम टाइम आई लीव दिस क्लासेस बिकॉज ऑफ सम रीजन एंड सो दैट आई
आई फॉरगॉट माई सम ग्रामेटिकल मैटर्स, सो आई वॉज हेजिटेटिंग इन स्पीकिंग इंग्लिश एंड आई वॉज नॉट गुड इन इंग्लिश स्पीकिंग. बट आफ्टर रिजॉइनिंग दिस क्लासेज आई रिमाइंड माई ऑल ग्रामेटिकल मैटर एंड नाउ आई कैन स्पीक इंग्लिश ईजिली एंड आई एम नॉट फीलिंग हेजिटेटेड. एंड दिस इज बिकॉज ऑफ राजेश जी सर दैट ही टीच्ड मी अ गुड इंग्लिश. सो थैंक यू सर. हाँ आदित्य,